अंश आ गई पापा जी। लाओ बैग दो, मैं कवर चढ़ा देता हूँ। ये लो। लाओ। नेम स्लिप नहीं लाए? स्लिप अपने आप बनाऊंगा, तुम मुझे कैंची ला कर दो। अबे ये कैंची कहाँ रखी है? ये लो। और देर में ले आता बेटा। चिपकाने के लिए फेविकोल और ला। मिल जा फेविकोल। मुझे ही देख रहे। ये लो फेविकोल। हर चीज ढूंढनी पड़ती है। मुझे अपना काम नहीं करना क्या? तो आप अपना काम कर लेते, इसे मैं खुद चढ़ा लेता। चल स्टेपलर ला के दे। मुझे ना पता कहाँ रखा है स्टेपलर। उल्टा जवाब देगा। मुझे ना चढ़वाने कवर सवर मारते रहा है।